अर्ज किया है। फूलों की ओट में ये देखो कैसी छुपी है, अब आ रही है सामने कैसी खूबसूरती छुपी है। ये क्या नजारा है, फूलों को खा रहा है, हर एक पत्ती को देखो कितने प्यार से निभा रहा है। ये कुदरत का इनाम है, इसको पसंद आया है, देखो कितनी मेहनत से अपना भोजन बनाया है।